जंगल की नदी में एक दिन कुत्ता तेज बहाव में फंसकर डूब रहा था। तभी पास से आया खरगोश अपनी जान जोखिम में डालकर कुत्ते को किनारे खींच लाया। कुत्ता बच गया और खुशी में खरगोश ने उसे स्वादिष्ट खाना खिलाया। इसी पल से दोनों अच्छे दोस्त बन गए। कुछ दिनों बाद एक शिकारी जंगल में आया। उसने चालाकी से खरगोश को पकड़ लिया और गाड़ी में डालकर ले जाने लगा। यह देख कुत्ते ने तुरंत दौड़कर पुलिस को खबर दी। पुलिस ने शिकारी को पकड़कर जेल भेज दिया और खरगोश को आजाद कर दिया। दोनों फिर से मिलकर खुशी खुशी जंगल में रहने लगे।